सर्विस की है और काफ़ी बुरी हालत में थी और अब आप देख सकते हैं कि काफ़ी बहुत बेहतर हालत में हो गई है। और अब इसमें यह है कि चूँकि आजकल हालात ऐसे हैं कि आजकल दुकान पर जाने में प्रॉब्लम हो रही है, तो ये है कि हर किसी को बहुत ज़रूरी है कि आना चाहिए, अपनी बाइक खुद किस तरह सर्विस करनी है। और इंशाल्लाह आइंदा भी मैं सोच रहा हूँ कि मैं खुद ही करूँ।